सिद्धार्थ इंटरनेशनल पब्लिक स्कूल एक ऐसा विद्यालय जहां बच्चे शिक्षा प्राप्त करते हैं और उनका सर्वांगीण विकास होता है। यहां पढ़ाई के अलावा खेलकूद, योगा, कंप्यूटर शिक्षा, मनोरंजन के लिए झूले तथा स्काउट गाइड भी सिखाई जाती है। इससे बच्चों में आत्मविश्वास, सहकारिता, सहभागिता, कर्तव्य निष्ठा आदि गुणों का समावेश होता है। यहाँ हिंदी अंग्रेजी माध्यम से शिक्षा के साथ साथ बच्चों को लाने वाले जाने के लिए यातायात सुविधा भी उपलब्ध है। यहाँ NCERT और CBSE दोनों ही पाठ्यक्रम पढ़ाए जाते हैं। नर्सरी कक्षा में दाखिला फ्री। सिद्धार्थ इंटरनेशनल पब्लिक स्कूल, ईस्ट ऑफ लोनी रोड, मेन वजीराबाद रोड, गोपालपुरी चौक, दिल्ली 93। टेलीफोन नंबर 2281-783-2281। Ready to have a feast of taste as ABS Enterprises presents Deo Bhumi Uttaranchal ka Utkrisht Utpadan, CKG Mouth Watering Fruit Jams, Continental Sauces, Pickles in Different Flavors, Vinegar, Delicious Tomato Ketchup, you and CKG, what a great... आज हमारे साथ बैठे हैं समाज सेवी चौधरी सेनेवी चमन। आज हम बात करेंगे तीन तलाक जो मुस्लिम समुदाय में है, आज का चर्चा का विषय बना हुआ है। कोर्ट में पेशी हुई है रोजाना कि तीन तलाक, यदि पति कह देता है कि तीन बार तीन तलाक है तो क्या वो वाजिब है या नहीं, इस बारे में बात करते हैं समाज सेवी चौधरी सेनेवी चमन से। एक कार्यक्रम में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ बैठे हैं चौधरी सेनेवी चमन जी। आज बात करेंगे कि मुस्लिम समुदाय में तीन तलाक की जो चर्चा है क्या वो वाजिब है या नहीं, इस बारे में हम पूछते हैं समाज सेवी चौधरी सेनेवी चमन से। चमन जी, मुस्लिम समुदाय में तीन तलाक का मुद्दा आजकल बड़ा फेमस हो रहा है, ये तीन तलाक है क्या? मजहब इस्लाम के अनुसार जो हमारा रिलीजन है मजहब इस्लाम, इसमें अगर किसी शख्स ने अपनी पत्नी, अपनी अहलिया या अपनी वाइफ को तलाक दे दिया तो मजहब इस्लाम कहता है कि तुमने जिंदगी की बहुत बड़ी गलती की है। लेकिन चूंकि मजहब इस्लाम जोड़ वाला मज़हब है, अमन वाला मज़हब है, मोहब्बतों वाला मज़हब है, इसलिए मज़हब इस्लाम कहता है कि हम तुम्हें 100 दिन का टाइम देते हैं, 100 दिन के अंदर आप अपनी माफ़ी तलाफी कर लीजिए, रुजात कर लीजिए, ये तुम्हारा तलाक ख़त्म माना जाएगा 100 दिन के अंदर। लेकिन अगर दूसरी बार फिर तलाक दे दिया तो मजहब इस्लाम कहता है कि तुमने अब जिंदगी की सबसे बड़ी गलती की है। लेकिन चूंकि मजहब इस्लाम
ملنسار والا مذہب ہے, جوڑ والا مذہب ہے, اس لیے پھر تمہیں 100 دن کا ٹائم دیا جاتا ہے. لیکن اس دفعہ اپنا نکاح دوسری بار کر لیجیے, تمہارے یہ دونوں طلاق ختم مانے جائیں گے. لیکن پھر تیسری بار طلاق دے دیا گیا اسی بیوی کو, اسی بیوی کو. ہاں, تو مذہب اسلام کہتا ہے اب کوئی گنجائش نہیں رہی ہے, اب کوئی گنجائش نہیں رہی ہے, اب تم ہمیشہ کے لیے ایک دوسرے سے الگ ہو جاؤ. اور لڑکے والوں کی طرف سے شادی کے وقت لڑکی کو جو بھی دیا گیا ہے, کپڑے زیور جو بھی کچھ دیا گیا ہے, وہ سب طلاق کے وقت اس لڑکی کو دو, کیونکہ وہ اس کا حصہ ہے. لڑکے والوں کے رشتہ داروں کی طرف سے کوئی تحفہ یا کوئی گفٹ جو بھی دیا گیا ہے, وہ بھی لڑکی کو دیجیے طلاق کے وقت. بیٹی والوں نے جو طلاق شادی کے وقت لڑکی کو دان دہیج دیا ہے, وہ بھی اس کا لوٹائیے. لڑکی کے رشتہ داروں نے جو بھی کچھ دان دہیج دیا ہے, گفٹ دیا ہے, تحفہ دیا ہے, وہ بھی لڑکی کو لوٹائیے گا. اور اگر مہر مقرر ادا نہ کی گئی ہو تو وہ بھی ادا کیجیے. یہاں پہ میں بتانا چاہتا ہوں کہ مہر کی فیسلٹی یا سہولت صرف پوری دنیا کے جتنے بھی مذاہب ہیں, جتنے بھی دھرم یا ریلیجن ہیں, ایک مذہب اسلام ایسا ہے جس میں لڑکی کو مہر معجل بھی قائم کی جاتی ہے, مہر بھی قائم کی جاتی ہے, وہ بھی ادا کیجیے. 100 دن کا کھانے پینے کا خرچہ بھی دیجیے اسے. اور اگر لڑکی حجلہ عروسی سے گزر گئی ہے, یعنی سہاگ رات سے گزر گئی ہے, تو وہ اپنے پتی کی تمام پراپرٹی میں 10% کی حصے دار ہے, وہ بھی اسے دیجیے. لڑکی کے باپ کے حصے میں یا پراپرٹی میں جو بھی اس کی پراپرٹی یا زمین جائیداد ہے, لڑکیاں مذہب اسلام کے انوسار 1/3 کی حصے دار ہوتی ہیں پتا کی سمپتی میں, وہ بھی لڑکی کو دیا جائے پتا کی طرف سے. جب اتنی ساری سہولتیں مل جاتی ہیں مسلم لڑکی کو, تو پھر اس کو کسی بھی پتی کے خلاف مقدمہ لڑنے کی ضرورت نہیں پڑتی. لیکن مذہب اسلام اس کے باوجود کہتا ہے کہ اگر تمہاری لڑکی, تمہاری بہن, تمہاری بیٹی جوان ہے, 25-26-30 سال کی ہے, تو ان ساری سہولتوں کو ادا کرنے کے بعد بھی اس کو کہیے کہ ہم تمہارا دوسرا نکاح کرنا چاہتے ہیں, تاکہ تم کسی بدنامی کا شکار نہ ہو جاؤ, تم بذات خود کسی الٹے سیدھے کام میں نہ پڑ جاؤ, کیونکہ تم جوان ہو. اٹ از اے مذہب اسلام. اس مذہب اسلام میں 4 مسلک ہوتے ہیں, یعنی جیسے کہ ہندو میں سناتن الگ ہوتے ہیں اور وہ جو مورتی پوچھتے وہ الگ ہوتے ہیں, اس طرح سے اس میں بھی مسلمانوں میں 4 مسلک ہوتے ہیں. یہ بات میں امام اعظم ابو حنیفہ کے ماننے والوں کی طرف سے کہہ رہا ہوں. ایک امام شافعی ہیں, ان کے نزدیک اگر کوئی آدمی اپنے گھر والی کو ایک بار میں چاہے 50 طلاق دے دے, چاہے 100 طلاق دے دے, طلاق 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 کہتا چلا جائے, تو ان کے نزدیک صرف ایک طلاق مانی جائے گی. پھر اگر 100 دن کے اندر, 100 دن کے بعد پھر دوسری طلاق دیتا ہے, چاہے 100 دفعہ کہو تب بھی 2 مانی جائے گی. یعنی زندگی میں 3 بار اگر آپ نے طلاق دے دیا,
किसी भी तरह से किसी के भी नज़दीक। तो तीसरी बार में तलाक मानी जाती है। अब बात आती है कि उसमें वो क्या बोलते हैं, हलाला, हलाला का भी नाम आ रहा स्पिटी पे, सुप्रीम कोर्ट में हलाला। ये हलाला बताने वाले कौन है? ये मक्कार किस्म के मुसलमान हैं जो फंडिंग के चक्कर में अपना पेट भरने के लिए अदालतों में जाके उसकी बात करते हैं, है? तो मैं कहना चाहता हूँ मज़हब इस्लाम के अंदर जब तीसरी बार तलाक हो गया, है? या तीन बार तलाक दे दिया गया, सभी समाज के सभी मसलक के मुताबिक वो तलाक हो चुका, कोई गुंजाइश नहीं। इंटरनेशनल हैप्पी स्कूल भोलानाथ नगर में एक ऐसा स्कूल जहां बच्चों की पढ़ाई पर विशेष ध्यान दिया जाता है। बच्चों की बेहतर पढ़ाई के अलावा कंप्यूटर शिक्षा सिखाने के साथ साथ विज्ञान प्रयोगशाला भी है। यहां अध्यापिकाएं खेल के माध्यम से बच्चों को आसान तरीके से पढ़ाना सिखाती हैं। समय समय पर विभिन्न प्रकार की प्रतियोगिताओं में बच्चों को पुरस्कार प्रदान करके उनकी प्रतिभा को बढ़ावा दिया जाता है। सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त इंटरनेशनल हैप्पी स्कूल, पता इंटरनेशनल हैप्पी स्कूल भोलनाथ नगर अपोजिट रामलीला ग्राउंड शाहदरा 32। फोन नंबर 2206292239-2314। MBM इंटरनेशनल स्कूल, जैसा नाम वैसी ही शिक्षा। यमुनापार में एक ऐसा स्कूल जहां योग्य और अनुभवी अध्यापक व अध्यापिकाओं का प्रबंध है। यहां पढ़ाई के साथ साथ खेलकूद, स्काउट गाइड, NCC, NSS, योगा, कंप्यूटर शिक्षा, पिकनिक एवं सांस्कृतिक कार्यक्रम भी कराए जाते हैं। अंग्रेजी माध्यम से शिक्षा के अलावा पुस्तकालय सुविधा, प्रयोगशाला तथा बच्चों के लिए यातायात सुविधा भी उपलब्ध है। MBM एक ऐसा स्कूल जहां NCERT तथा CBSE दोनों पाठ्यक्रम पढ़ाए जाते हैं। जल्द ही संपर्क करें, नर्सरी कक्षा में दाखिला फ्री। पता MBM इंटरनेशनल स्कूल, D508/8, गली नंबर 3, मेन वजीराबाद रोड, नजदीक रेलवे फाटक, अशोक नगर, दिल्ली 93। फोन नंबर 2257-3594। वेबसाइट www.siddharthinternational.com। अब जो उसको कहते हैं ना, दोबारा मैंने क्या बोला था? तीन बार तलाक आपने फर्स्ट टाइम जो तलाक दिया है, क्या वो वाजिब नहीं होगा? क्या उसमें उसकी बीवी घर से बाहर निकलने करेगी? अगर किसी वजह से उसकी बीवी चाहे उससे अलग होना, तो पहले तलाक पे अलग हो जाए, उस पर कोई फाउंडेशन तो नहीं है, कोई फाउंडेशन। और चाहे तो नहीं जाए, चाहे तो कह दिया आप ऐसा क्यों कर दो, आपने जोश में आके कह दिया या किसी और रिश्तेदारों को, उन्होंने मिलाने की कोशिश की, उन्होंने तो दोबारा मिला सकते हो 100 दिन के अंदर। 100 दिन गुजर जाने के बाद पहले तलाक को आखिरी माना जाएगा। 100 दिन गुजर जाने के बाद फिर दूसरी बार जरूरत नहीं है। तो जो शादी के बाद दूसरी बार कहते हैं ना कि वो कर लो, क्या बोला था मैं अभी आपसे, जो मुसलमान ही बतलाते हैं कोर्ट में जाके, तो उसकी कहीं भी कोई इजाज़त नहीं है मज़हब इस्लाम।
हाँ ऐसा होता है कि किसी औरत को अगर किसी ने तलाक दे दिया, तीनों बार तलाक हो गई, उस औरत ने कहीं अपनी मर्जी से जाकर दूसरी जगह अपनी शादी कर ली या निकाह कर लिया, लेकिन उसने वहाँ देखा उसके साथ रह के कि शोहर तो मेरा उससे पहले वाले शोहर से भी ज़्यादा बुरा हूँ, इसे तो मेरा पहले ही ठीक था, उसके साथ भी वो बात नहीं बन सकी, उससे भी तलाक हो गई, इद्दत का टाइम भी पूरा हो गया। तो फिर अगर वो औरत अपने पहले वाले शोहर से निकाह करना चाहे या शोहर निकाह करना चाहे ऑफर करे तो वो जायज है, हो सकता है ऐसा। लेकिन इसमें ये बिल्कुल कतन हराम है, बहुत बड़ा गुनाह है कि इस नियत से दूसरे किसी आदमी से निकाह करो, है हलाला है कि भाई फिर तू तलाक दे दी फिर मैं इससे शादी कर लूँगा, बिल्कुल हराम। कोई भी मसला किसकी इजाजत नहीं देता, वो जो आदमी ऐसी बात बुरा भला चला कर करे वो नालायक है, वो हिंदू अफसरान को हिंदू भाइयों को कन्फ्यूजन डाल रहे हैं। ये तो हो गए मजहब इस्लाम में। आप खुद बतलाइए कि इसमें तीन तलाक सहूलत है लड़की के लिए या अजाब है? तलाक हो गई, माफ करना मुझे किसी के धर्म से कुछ नहीं, हमारे धर्म में कहा जाता है लेकिन तीनों को बोले दिन, तुम्हारा धर्म तुम्हें मुबारक हो, हमारा धर्म हमें मुबारक हो, तुम अपने धर्म को अपने ढंग से फॉलो करो, हम अपने ढंग से अपने धर्म को फॉलो करो। तो मैं किसी के भी धर्म में कोई कमी नहीं निकाल रहा हूँ, लेकिन मैं एक बात कहना चाहता हूँ, दुनिया के किसी भी मजहब में सिवाय मजहब इस्लाम के सिर्फ एक बार तलाक होती है, चाहे वो बेटी की तरफ से की जाए, चाहे बेटे की तरफ से की जाए, चाहे पंचायत के जरिए से हो, चाहे कोर्ट के जरिए से हो, लेकिन एक बार तलाक होती है फिर किस्सा खत्म हो जाता है। फिर दोनों आमने सामने बैठते हैं, लड़की वाले कहते हैं 20 लाख रुपए लेंगे फैसला कर लेंगे वरना अदालत में जाएंगे, ऐसे ही कहते हैं या नहीं? मैं किसी भी मजहब में कमी नहीं निकालना चाहता और नहीं पसंद है मुझे कि मेरे मजहब में कोई कमी निकाला है। तो मैं बड़े अदब के साथ कहना चाहता हूँ कि दुनिया के किसी भी धर्म में सिवाय मजहब इस्लाम के एक बार तलाक होती है, चाहे लड़की की वजह से हो, चाहे लड़के की वजह से हो, चाहे पंचायत की वजह से हो, चाहे अदालत के ज़रिए से हो, उसके बाद में दोनों पार्टीज़ आमने सामने बैठती हैं। बेटी वाले कहते हैं 10 लाख लेंगे 20 लाख लेंगे, यहाँ ऐसा होता है मुस्लिम समुदाय में? नहीं, मैंने आपको अभी क्या बताया, पैसे का भी इतनी सहूलत होने के बाद मजहब इस्लाम कहता है तुमने तलाक दे दी, कोई ज़रूरत नहीं है तुमसे खुशामद करने की, 3 बार मौका मिला, अब तुम इसकी जो महर वो दीजिए जो तुमसे वादा लिया गया, लिखित रूप में वादा लिया गया, तुमने जो इसको शादी का वक्त दिया वो दीजिए, बेटी वालों ने जो दिया शादी का वक्त वो दीजिए, महर दीजिए, 100 दिन का खर्चा दीजिए, और अगर तुमने इसके साथ सुहागरात मनाई तो 10% अपनी प्रॉपर्टीज में से हिस्सा दीजिए। बेटी वालों की तरफ से 1/3 की हिस्सेदार होती है, बेटी वाले अपनी बेटी को 1/3 का जो भी हिस्सा बनता होता है। इतनी सब सहूलत मिलने के बाद कोई भी मुसलमान लड़की औसत दर्जे के घर की भी वो अपनी ज़िंदगी गुजारने के लिए सक्षम है, वो जी हैसियत बन सकती है, उसे किसी शोहर से मुकदमा लड़ने की ज़रूरत नहीं, तो अपने हाल में खुश, हम अपने हाल में खुश, क्योंकि जवान लड़की है। अब मैं कहना चाहता हूँ दूसरे किसी मजहब में कमी ना निकालते, लेकिन एक बात कहना चाहता हूँ क्योंकि बात तलाक की हो गई, हमारी इंडियन गवर्नमेंट को बड़ी परेशानी है मुसलमानों की बहू बेटी के तलाक में। यूपी के हमारे राजा, हमारे बादशाह यूपी के आदित्यनाथ जी, एक दिन टीवी पर सुना वो ऐलान कर रहे थे रानी लक्ष्मी बाई
के रक्षा कोष से योगी आदित्यनाथ जी जितने भी मुस्लिम महिलाएं हैं जिनको तलाक हुआ है उनकी मेहर अदा करेंगे। सुना आपने ऐसा? सुना था? मजहब इस्लाम के अनुसार मेहर हक अदा करने का, मेहर अदा करने का जो हक है वो सिर्फ पति को होता है। तो क्या योगी आदित्यनाथ जी उस बिल्ला मिन जालिक, मुझे उनके अनाड़ीपन पर तरस आता है। चलो सर मैं एक बात को पूछना चाहूंगा, मुझे उनके अनाड़ीपन पर तरस आता है। पहले मेरी बात सुनिए, तलाक आपने घर के दिया, उनका किसी की घरवाली का मेहर देने का किसने हक दे दिया है? अनाड़ी का खेल ना खेल का सत्यानाश है? चमन साहब आप ठीक कह रहे हैं, इसके बाद में पूछना चाहूंगा कि घर बैठे तलाक हो जाएगा या कोर्ट के माध्यम से होगा? आप बात आती है कोर्ट के माध्यम से या घर बैठे, मजहब इस्लाम का कहना है जब तलाक दी जाती है तो नफरत की हालत में दी जाती है, गुस्से की हालत में दी जाती है, लेकिन एक बार के गुस्से को माफ, दूसरी बार के गुस्से को माफ, लेकिन तीसरी बार अगर गुस्सा हो गया तो फिर उसमें तिलों में तेल कहाँ से रहता है? फिर तो दूरी की बात करो, जो लेन देन है खत्म खत्म करो। घर बैठे तलाक हो जाएगा, आपका मान्य घर बैठे हो जाएगा, कोर्ट जाने की आवश्यकता नहीं है। उसको अगर लिख कर दे दिया जाए ये भी, लेकिन एक मसलक के अनुसार एक बार माना जाएगा, फिर 100 दिन का टाइम है, उसके बाद 100 दिन के अंदर अगर तुमने दोबारा उससे तालमेल नहीं किया तो फिर वो आखिरी माना जाएगा, वरना दोबारा गुंजाइश है। अब देखने में आया चमन साहब कि अभी कुछ दिनों में ये देखने में आया है कि पति ने छज्जे में खड़े होकर 3 बार तलाक दे दिया और बीवी और बच्चों को अंदर निकलने दिया, क्या वो वाजिब है? देखिए जी ऐसा है, उनकी बीवी बाहर खड़ी है गेट के, ऐसा है मेरे पास तलाक तो एक बार में भी तलाक ही होती है, मत कहो 3 बार एक तरफ तय कह दो, दूसरे धर्म में तो एक दफ़े कहना जब भी तलाक हो जाता है की थी। मैंने इस बार पूछा, वो 1 मिनट की बात है, 5 साल 10 साल 15 साल 20 साल मुकदमा लड़ता है, डिसाइड होता है मुकदमा। मैं आपसे बड़े अदब के साथ पूछना चाहता हूँ, एक बड़ी बारीकी पर ध्यान देना चाहता हूँ, अपना भी और अपने हिंदुस्तान के सभी वासियों का भी, कि जो शख्स चीनी खाने का आदि हो जाए, चीनी के टेस्ट से चीनी के जायके से वाकिफ हो जाए, तो उसको पाबंदी लगा दी जाए 5 साल 10 साल 15 साल 20 साल, आप चीनी नहीं खाओगे, नामुमकिन नामुमकिन नामुमकिन। वो शख्स हर हाल में चोरी से दुबके से ब्लैक से किसी न किसी कीमत पर चीनी हासिल करेगा। जो बेटियों के मुकदमे में जाते हैं अपनी बहादुरी का सबूत पेश करते हैं, लड़के वाले की माँ को बंद कराने का, बहन को बंद कराने का, बाप को बंद कराने का, लड़के की छोटी बहन माफ करना लड़के की घरवाली को तलाक दिलाने की जिम्मेदारी होती, लड़का खुद होता है जिम्मेदार, मैं कसूरवार लड़का होता है, उसको सजा मिलनी चाहिए, उठाते उसकी बहन को, हमारी बहादुर पुलिस उसकी माँ को उठाती, हमारी बहादुर पुलिस जाकर उसके बाप को उठाती है, जेल भेज देती है, इट इज इंडियन लॉ। आपका मानना है किसी के मजहब में दखल अंदाजी करने का हक नहीं? आपका मानना है जो क्या मतलब होता अदालत का? जो आप कह रहे हैं वो वाजिब बात है, होना चाहिए, आपका कहना है? हमारी यह बुलेटिन सदैव आपके साथ है, यदि आपके क्षेत्र में कोई समस्या हो या राजनीतिक सांस्कृतिक धार्मिक या अन्य कोई कार्यक्रम हो तो हमें सूचित करें। हमारे फोन नंबर है 2211-0638-2122-0638-9817-21848-9818-71052, हमारा फैक्स नंबर है 2211-0638, ईमेल आपके पास @yahoo.in, हमारी वेबसाइट है www.dilli8pm.com। आप हमें फेसबुक यूट्यूब व्हाट्सएप ट्विटर और गूगल पर भी देख सकते हैं।
हमारा आज का ये बुलेटिन ये समाप्त होता है, फिर मिलेंगे, तब तक के नमस्कार। हमारा पता है 198/श्री राम नगर, शहर दिल्ली 32।